एक्चुअली आई लव यू। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? सोंटी, ये तुम क्या बोल रहे हो? ये पॉसिबल नहीं है। तुम जानते हो ना, मैं इंसान हूँ और तुम एक बंदर। पर तुम तो मेरी बककुड़ी हो ना। तो शादी थोड़ी ना करूंगी बंदर से। दोस्तों, बहुत बुरा लग रहा है। श्रेया की सारी बातें सुन के आज मेरा दिल टूट चुका है। धोखा हुआ है मेरे साथ। मैंने क्या क्या नहीं किया उसके लिए, कहां कहां नहीं ले गया उसे घुमाने, और उसने छोड़ दिया मुझे ये कहकर कि मैं एक बंदर हूँ। सही कहा था मोंटी भाई ने, सब मोह माया है। मैं भी चला गाइस मोह माया त्यागने अपने मोंटी भाई के पास।